आंचल भैया आप पटना जा रहे हैं। एक सेकंड मेरा ये ठीक कर लीजिए पहले। कैमरा बंद है, स्टैंड है, हेड स्टैंड है। कैमरा बंद है। आंचल भैया हाँ अब स्टार्ट कीजिए। आंचल भैया बोलिए। आप पटना जा रहे हैं। यस। तो पटना जाने से पहले क्या क्या सोचे हैं कि ये देखेंगे, ये पटना देखेंगे, में ये कर देंगे, जितना हो सके, जितना मेरा मन करे पूरा घूमेंगे पटना। जब तक मेरा मन भरेगा नहीं तब तक हम नहीं छोड़ेंगे पटना को। हाँ चाहे आज हो, कल हो, परसों हो, 2 दिन लगे, 3 दिन लगे, पूरा पटना घूम के आएंगे। क्या दिन खाती जा रहे हैं पटना? जब तक पूरा घूमने वाले पटना तब तक नहीं आएंगे। तो फिर आप जो भी भर पैसा ले लिए। हाँ कितना दिन लगा तो कितना दिन? 2 दिन। 2 दिन। 2 दिन आप 2 दिन रहिएगा? 2 दिन रहेंगे रेस्टोरेंट में, और कहाँ रहेंगे? हाँ पैसा बहुत है ना। पैसा है भैया अपने पास, पैसा से कुछ भी खरीद लेंगे। बहन से पटना खरीद लेंगे। चलो रखो। मौसी के पास जा रहे हैं, चाय वाली को पकड़ा रहे हैं। चलती है, चलते हैं मौसी के पास। हेलो वीडियो में बनेगा। तो गाइस ये दोनों देखिए क्या कर रहा है। तो ट्रेन में भी ये सब मज़ा लेते हुए जा रहे हैं पटना के लिए। तो आप वीडियो में बने रहे, पटना का पूरा नज़ारा आपको बेस्ट दिखाने की कोशिश करें। तो गाइस देखिए अभी हम लोग पटना उतर चुके हैं राजधानी से। अभी 4 नंबर प्लेटफार्म पे 5, उधर 4 इधर 5 है। 5 नंबर प्लेटफार्म से पीछे जा रहे हैं। ठीक है। सो अभी संजीत और आगे बढ़ के चले गया और हम और अभिषेक इधर से जाएंगे। आगे आप लोगों को दिखा देते हैं कि हम किस सीढ़ी चढ़ेंगे। इधर से ही चढ़ेंगे और इधर से चढ़ के फिर 1 नंबर प्लेटफार्म पे जाएंगे। देखिए हम लोग फाइनली पटना पहुंच चुके हैं और पटना के स्टेशन के बाहर 1 नंबर प्लेटफॉर्म के बाहर। और यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा उधर गौतम बुद्ध का जो है टैटू बना हुआ है, सॉरी प्रतिमा बना हुआ है। और इधर से आप लोग बहुत यात्री यहाँ से उतरे हैं। अभी जाए महावीर मंदिर। सो अभी मेरे आगे में जस्ट इधर है महावीर मंदिर। ठीक है, इधर देख लीजिए, यही है जो मुझे आप लोग ऊपर में दिख रहा है। ऊपर में यही है महावीर मंदिर और मेरे साथ अभिषेक। एंड यहाँ से जो है हम अभी लोग जाएंगे, भूख लगा पहले खाएंगे। ठीक है, क्योंकि सुबह में ही पकड़े थे 7 बजे ट्रेन और वहाँ से भी आए हैं पटना डायरेक्ट आए। अभी फिर ढूंढेंगे, 2 लड़का उधर भाग गया। और इधर देखिए आप लोग दिखा पीछे इधर बस स्टैंड है, मतलब कार लगा हुआ बुक करने के लिए। सो अभी जाएंगे हम लोग, पहले खाएंगे। ठीक है, भूख बहुत जोर से लगा। सो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा तब तक। अभी से कुछ बोलना चाहेगा तुम? बोलना अभी भूख लगा, इसको भूख लगा है मतलब कुछ नहीं बोलेगा। You put down the phone, you've nowhere to go, get back on the road, yeah it's so चिड़ियाघर आ गए हैं घूमने के लिए। देखिए आप सब दिखाते हैं चिड़ियाघर का नज़ारा, हल्की नज़ारा आप लोग देख लीजिए। यहाँ है विकास और साथी और पीछे है, और मुझे नज़ारा। You do it today, you do it again. चिड़ियाघर का तो आप लोग का दिखाएंगे सब कुछ। चलिए आगे बढ़ते हुए। ठीक व्हाट्सअप गाइस, तो आप जल्दी से आप फेसबुक पे आ जाइए क्योंकि वहाँ पे लाइव आने वाला है। हाँ आने वाले हैं, आपको दिखाने वाला है पटना। मतलब 2:45 में लाइव आएंगे। आप मेरे अकाउंट में जल्दी इतना मतलब एक्यूरेट टाइमिंग दे छै टाइमिंग को पर वो आ जाएंगे, घंटा आ जाएंगे। हम टाइम को बहुत वैल्यू देते हैं। टाइगर देखिए, टाइगर। हेलो सर। ये बहुत खतरनाक होता है जीव में, देख लीजिए। जिगर सब भागते देखिए। चलिए
अभी देख रहा है ना तो फोटो हाँ आई पूरी नहीं दीजिए तारू का तो गाइस ये सब साफ पड़ा हुआ है चल किसे रहा जिंदाबाद सबको मार रहे हैं आप सब ये सब ऊपर का जो है ना ये पत्थर में शीशे लगा आगे चलिए हम साफ घर आके बहुत मजा आया देखने में बाप अचानक से डर लगने लगा था इतना अच्छा लगा था बस और दिखाते आगे चल पीछे था बहुत पीछे दिखाएंगे तो गाइस हम सब हमारा जिंदा था गाइस हम सब आए थे चिड़ियाघर घूमने के लिए और सांप को देखकर अचंबा लग रहा था भाई डर भी लग रहा आपको था पीछे सांप अजगर भाई साहब हम अजगर से मिले हैं। वो बताया कि यहाँ पे मतलब अजगर से मिले नहीं, थोड़ा सा मिले, बात किए थोड़ा सा। अभी सब हम सब हैं हम सब अभी पटना अभी हम सब पटना चिड़ियाघर में हैं और आप बने रहे आपको सारा सांप दिखाया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कितना सारा लोग हम सब घूम चुके हैं और ये मेरा सल्ला है, ये मेरा आप छोटा सल्ला है इसको देख लिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये गांडू आगे में है तो गाइस आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम सब देख सकते हैं चिड़ियाघर दिखा दिए हैं। ये सब मेरा फ्रेंड लोग इधर अभिषेक और ये मेरा साला। तो आप सब क्या बोल रहे हो वीडियो में बने रहे। यहाँ पे बाहर का नज़ारा देख सकते हैं। तो गाइस हम बेटा को दिखा रहे हैं तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। हाँ ये मेरा भैया है सबका भैया उसका भैया है। तो गाइस चिड़ियाघर में देख सकते हैं कितना लोग सब है। तो इधर मनीष देख लीजिए सब सोचते हैं जाए मत डर लगता है पानी में डूब जाएंगे तो क्या होगा पर मतलब जाएंगे जरूर रिक्सी तो करेंगे। तो देख लीजिए आप सब यहाँ है मनीष भी है सब है ठाकुर भी है विकास भी है सब है यहाँ पे। गेंडा महाराज देखिए कैसे गेंडा कर रहा है। देखिए देखिए मजा ले लीजिए इधर ये भी मजा ले रहा है। हम मछली घर आते हैं दिखाते हैं मछली घर कैरोट कैरोट सॉरी यहाँ मगरमच्छ है बड़ी बड़ी संख्या में मगरमच्छ है मगरमच्छ हाँ Over now. What a waste of time. What a waste of time to fall so far behind. You're back on the beat.
है, आप ध्यान करेंगे आप बाहर निकलेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा मेरे वीडियो को, ठीक है। तो चलते हैं, बाय।